आपका स्वागत है। महत्वपूर्ण जी के फैक्ट देखेंगे जो चंद्रमा के बारे में है। पहला क्या है, चंद्रमा की सतह और उसकी आंतरिक स्थिति का अध्ययन करने वाले विज्ञान को क्या बोला जाता है? सेलेनोलॉजी। चंद्रमा की सतह और उसकी आंतरिक स्थिति का अध्ययन करने वाला विज्ञान सेलेनोलॉजी कहलाता है। चंद्रमा पर धूल के मैदान को शांति सागर कहते हैं। चंद्रमा पर धूल के मैदान को क्या कहा जाता है? शांति सागर। चंद्रमा को जीवाश्म ग्रह भी कहा जाता है। चंद्रमा को क्या कहा जाता है? जीवाश्म ग्रह भी कहा जाता है। चंद्रमा पृथ्वी की परिक्रमा लगभग 27 दिन 8 घंटे में पूरा करता है। चंद्रमा पृथ्वी की परिक्रमा लगभग 27 दिन 8 घंटे में पूरा करता है।